क्या आपको पता है? नहीं। 3. क्रोस बेहद बुद्धिमान होते हैं। क्रोस जटिल पहेलियां हल कर सकते हैं, उपकरणों का इस्तेमाल करते हैं और इंसानों के चेहरों को पहचान सकते हैं। 2. अल्बाट्रॉस उड़ते हुए सो सकते हैं। कुछ अल्बाट्रॉस पक्षी कई महीनों तक लगातार उड़ सकते हैं और उड़ते समय सो भी सकते हैं। वो ऐसा दिमाग के एक हिस्से को एक समय में आराम देकर करते हैं, जिसे यूनिहेमिस्फेरिक स्लो वेव स्लीप कहा जाता है। 1. हमिंगबर्ड एकमात्र पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकते हैं। हमिंगबर्ड के पंख इस तरह बने होते हैं कि वो हवा में एक ही जगह पर रुक सकते हैं और आगे पीछे दोनों दिशाओं में उड़ सकते हैं।